नमस्कार दोस्तों, संसकार की बाते चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों, आज हमारी वीडियो का विशे रहेगा होली का पर्व की कहानी दोस्तों, होली का तुहार हर वर्ष फागुन मास की पूर्निमा को मनाया जाता है दोस्तों, यह हिंदूओं का बहुत बड़ा तुहार है इस दिन सभी इस्त्री पुरुष एवं बच्चे होली का पूजन करते हैं और पूजन करने के बाद होली का को जलाते हैं दोस्तों, इस पर्व पर व्रत भी किया जाता है दोस्तों, यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें और पेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोज की जानकारी सबसे पहले हो सकें दोस्तों, होली का पर्व की कथा को ध्यान से सुने और सुने के बाद कमेंट बोक्स में राधे राधे जरूर लिखें होली के दिन सुभे शनान आदी से निवरित होकर पहले हनुमान जी, भैरो जी आदी देवताओं की पूजा करें फिर उन पर जल, रोली, मोली, चावल, फूल, प्रशाद, गुलाल, चंदन, नारियल आदी चड़ावें दीपक से आर्ति करके दंडवत प्रणाम करें फिर सब के रोली से तिलक लगा दें और जिन देवताओं को आप मानते हो उनकी पूजा करें फिर थोड़े से तेल को सब बच्चों का हाथ लगा कर किसी चोराहे पर भैरोजी के नाम से एक इंट पर चड़ा देवें यदि कोई लड़का हुआ हो या लड़के के विवहा का उजमन करना होवे तो वह होडी के दिन उजमन करें उजमन में एक ठाली में तेरह जगा चार चार पूरी और सीरा रखें उस पर अपनी शद्धा अनुसार रुपईये और कपडे तथा तेरा गोबर की सुपारी की माला रखें फिर उन पर हाथ फेर कर अपनी सासुची को पाई लगकर दे देवें सुपारी की माला अपने घर में ही टांग लेवें इस दिन अच्छे अच्छे भोजन, मिठाई, नमकीन, आदी, पकवान बनाएं फिर थोड़ा थोड़ा सभी समान एक थाली में देवताओं के नाम का निकाल कर ब्रहामनों को दे देवें और भगवान का भोग लगा कर स्वयम भोजन कर लेवें होली की पूजाविदी एवं सामगरी पहले जमीन पर थोड़े गोबर और जल से चोका लगा लेवें चोका लगाने के बाद एक सीधी लकडी के चारों तरफ बढ़कुला की माला लगा देवें उन मालाओं के आसपास गोबर की ढाल तलवार खिलोना आदी रख देवें जो पूजन का समय नियत हो उस समय जल मोली रोली चावल फूल गुलाल गुड आदी से पूजन करने के बाद ढाल तलवार अपने घर में रख लेवें चार माला गूलरी की अपने घर में पितर जी हनुमान जी छीतला माता तदा घर के नाम की उठाकर अलग रख देवें यदि आपके यहां घर में खोली ना चलती हो तो सब और यदि होली घर में ही जलाते हो तो एक माला उख पूजा की समस्थ समगरी कच्चे सूत की कुकडी जल का लोटा नारियल बूट कच्चे चना की डाली पापड़ जल का लोटा आदि सब समान गाव या शहर की होली जिस थान पर जलती हो वहां ले जावें वहां जाकर डंडी होली का पूजन करें जेल माला, अर्थार, गुलर की माला, नारियल आदी चढ़ा देवें परिकर्मा करें, पापड़ बूट आदी होली जलने पर भून लेवें और सब को परशाद रूप में बाढ़ देवें उख घर वापिस ले आएं यदि घर पर होली जलाएं, तो गाव या शहर वाली होली में से ही अगनी लाकर घर की होली जलावें फिर घर आकर पुरुष अपने घर की होली पूजन करने के बाद जलावें घर की होली में अगनी लगाते ही उस डंडा या लकडी को बहार निकाल लेवें उस डंडे को भगत पहलाद मानते हैं इस्त्रियां होली जलते ही एक घंटी से साथ बार जल का अर्धे अदे और रोली चावल चड़ाएं फिर होली के गीत अत्वा बधाये गाएं पुरुष घर की होली से बूट और जो की बाल पापड आदि भून कर उन्हें बाट कर खा लें होली पूजन के बाद बच्चे तथा पुरुष रोली से तिलक लगाएं छोटे बच्चे सभी बड़ों के पाएं छुकर आशिरवाद लें यहें ध्यान रहे कि जिस लड़की का विवहां जिस साल हुआ हो वह उस साल अपनी ससुराल की जलती हुई होली ना देखे यदि हो सके तो अपने माई के चली जाए होली का परव की कहानी एक समय की बात है कि भारत वर्ष में एक हिर्निक शिपू नाम का रक्षस राज्य करता था उसके एक पुत्र था जिसका नाम पहलाद था प्रहलाद भगवान का परम भगत था प्रंतु उस का पिता भगवान को अपना शत्रू मानता था वह अपने राज्ये में इश्वर का नाम लेने तक को मना करता था प्रंतु वह अपने पुत्र प्रहलाद को इश्वर भजन से ना रोक सका इस पर हिन्यक शिपू ने पहलाद को पहाड से भी गिराया, सर्पों की कोठरी में बंद कराया, हाथी के सामने डलवाया, प्रन्तु उस भगत का कुछ भी ना हुआ अंत में हिन्यक शिपू बोला कि मेरी बेहन होलिका को बुलाओ और उस से कहो कि पहलाद को अगनी में लेकर बैड़ जाए जिससे प्रहलाद तो जल कर मर जाएगा और होलिका का अगनी कुछ भी नहीं बिगाड सकती क्योंकि होलिका को यह वर्दान था कि उसे अगनी नहीं ज चला सकती अतहे होलिका को बुलाया गया उसने अपने भाई की बात मानी और अगनी के बीच होलिका प्रहलाद को लेकर बैठ गई प्रहलाद भगवान को याद करता रहा और भगवान की कृपा से अगनी प्रहलाद के लिए बरफ के समान शीतल हो गई और उस अगनी से होलि का जलाई जाती है हे भगवान जैसे तुमने भगत प्रहलाद की रक्षा की वैसे सब की करना राधे राधे जैशी क्रिशना दोस्तों होली पर इस गीत को भी जरूर सुने जासा वर्या के संग रंग मैं कैसे होली खेलूरी कोरे कोरे कलश भराए जामे घोरी है ये रंग भर पिचकारी सनमुख मारी चोली है गई तंग रंग सावरिया के संग रंग मैं कैसे होली खेलूरे धोलक बाजे मजीरा बाजे और बाजिम्रिदंग काना जी की बंसी बाजे राधा जी के संग काना जी की बनसी वाजे राधा जी के संग रंगरी कैसे होली खेलूरी लेंगा त्यारो घूम घुमारी चोली है पचरंग खसम तुम्हारे बड़े निखटू चलो हमारे संग रंग में कैसे होली खेलूरी जा सावरिया के संग सालो उभीज दुसालो भीज और भीजे पचरंग सावरिया को का बिगड़ोगा कारी कामर संग रंग में कैसे होली खेलूरी जा सावरिया के संग जा सावरिया के संग रंग में कैसे होली खेलूरी राधे राधे जैए श्री कृष्णा दोस्तों यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और शेयर भी जरूर करें धन्यवाद अजनक स्थ astrology आ लगीक ठीक करें जर आएको हमारी वीडियो करें दो में तो इसे लाइक करें पस्पारा आएक करें. झाल झाल